सो हेलो गाइस, मेरा नाम अखिलेश और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि सीज़न 15 आ चुका है तो उसके रिवॉर्ड्स क्या क्या हैं। पहले मुझे मिला है नेम टैग, इसे इक्विप कर लेते हैं। हाँ तो कर लिया। अब चलते हैं अपने आरपी में। अब ये आपका 100 आरपी की आउटफिट है और ये इसका एनिमेशन देख लिया, अच्छा है एनिमेशन तो अभी तक तो किसी अभी आता नहीं है। इस बार आपको अगर 26 तक आप 1800 यूसी वाला करते हैं तो आपको बैकपैक स्किन और वैसे मिल जाती है, पहले मिल जाती है। फर्स्ट पे आपको मिलती है एक टॉमिक स्किन और एक आउटफिट। टॉमिक स्किन है, इस बार आपको 10 पे मिल जाती है एक ग्रेनेड स्मोक ग्रेनेड की स्किन। अच्छी है, जो मतलब हाँ अच्छी है। फिर आपको मिलता है 10 पे का आरपी कार्ड, मिशन कार्ड। 15 पे आपको मिल जाता है एक सीज़न 15 का अवेटर। 20 पे आपको कुछ ऐसा सैड का इमोट देखने को मिल जाता है और उसी के साथ आपको एक बैकपैक भी मिलता है 20 पे। और 25 पे आपको मिलता है ये 25 पे आपको एक ऐसा इमोट मिलता है। 30 पे आपको ऐसा कुछ पैराशूट देखने को मिल जाता है जो कि 50 अच्छा है। और शैडो एशियंट आउटफिट भी मिलती है आपको 30 पे। 35 पे आपको इसका हेड गियर मिलता है इसी आउटफिट का। इस बार आपको 40 पे एक पैन की स्किन देखने को मिल जाती है, अभी समुराई ऑप्स पैन। फिर आपको ये कुछ रिवॉर्ड्स मिलते हैं। ये सीज़न आपको 45 पे एक वो भी मिलता है वेटर सीज़न 15 का। और आप आ जाते हैं अपने प्लेन की स्किन पे, तो ऐसी कुछ प्लेन की स्किन है रॉयल फिनिश जो कि अच्छी है। हाँ तो इस बार हमें एक आउटफिट वो VSS की स्किन मिलती है 50 पे। 60 पे आपको ये आउटफिट मिल जाती है सिल्वर स्टार है आउटफिट, सिल्वर स्टार हेड गियर। तो इस सीज़न में पता नहीं थीम क्या है, किस चीज़ से बना है, मतलब बियॉन्ड ACE जो आप ऊपर देख सकते हैं। तो 75 पे आपको एक और अवेटर देखने को मिल जाता है समुराई ऑप्स। तो 80 पे आपको कुछ ऐसी हेलमेट की स्किन मिल जाती है समुराई ऑप्स हेलमेट, जो अच्छी है। मुझे सबसे अच्छी ये लगी, ये सबसे अच्छा हेलमेट लगा मुझे। और 90 पे आपको मिलती है AKM की स्किन जो बहुत अच्छी है, मतलब ओपी बोलते। 90 पे आपको ऐसे कुछ AKM की स्किन मिलती है। और आगे आते हैं तो 91 पे आपको एक 7 डे का रूम कार्ड मिलता है जो हमेशा मिलता है। और 100 पे आपको कुछ ऐसी आउटफिट मिलती है जो ठीक है, पर मुझे बताऊं तो इससे अच्छी वो वाली लगी है। ये वाली कौन सी थी हाँ नहीं ये नहीं, ये 30 वाली 30 आरपी वाली मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। ये मेरा ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो फर्स्ट पे आपको ऐसा एनिमेशन दिख जाएगा। तो मैं अभी तो रॉयल पास अपग्रेड नहीं कर रहा, इन फ्यूचर करूँगा, क्योंकि अभी इंडिया में तो सबको पता ही है कि PUBG बैन हो रखा है, इसलिए मैं अभी कर नहीं रहा। करेंगे आगे, करेंगे इन द फ्यूचर करेंगे, अभी देखते हैं करना है नहीं। तो देखिए इन लोगों ने कर भी लिया इतनी जल्दी, आई थिंक ये 8 बजे जैसे। हाँ तो ये जैसे पिछले में सीज़न 14 में रेड कमांडर सेट था, इस बार ये वाला है। और इस आपको रॉयल US दिख जाती है इसके डब्बे में, क्रेट में। और फिर आपको सीज़न 8 की कुछ आउटफिट्स दे देते हैं। सीज़न 8
सीजन है। हाँ, ये इसका शार्क बाई DP28, हेलमेट, स्कारल, पैराशूट। समझ नहीं आया सीजन 8 का क्यों दिया इस बार, वो तो उनकी चॉइस है। चलो अब चलते हैं, अपना RP कलेक्ट कर लेते हैं। फर्स्ट पे हमें जो मिला है एनिमेशन आपका सेम ही रहता है। तो दैट्स इट फॉर दिस ब्लॉग, सॉरी दिस वीडियो। सो गाइज, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।